आज अपन ने पीसी बिल्ड किया है 39,100 और इसमें अपन ने ऐड किया है कीबोर्ड माउस विद मॉनिटर। और अपन इसके कंपोनेंट्स के बारे में बात करें, इसमें अपन ने सीपीयू यूज किया Ryzen 5 की तरफ से आता है 5600X और इसमें B450 का गीगाबाइट का बोर्ड यूज किया है, 16GB रैम और 512GB SSD। इसमें अपन ने एसएमपीएस यूज किया है 650 वॉट एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से 80+ ब्रॉन्ज एसएमपीएस और इसमें 4GB का GT 730 ग्राफिक कार्ड अपन ने यूज किया है। और इसमें कैबिनेट अपन ने व्हाइट वाला लिया है, सर्कल की तरफ से आता है। और ये टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग जाती है 39,100 ऑल इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी के साथ। और इसमें अपन ने 2 गेम पैड भी यूज किया हुआ वायरलेस वाले। और इसमें अगर आपको ऑर्डर करना है तो आपको भी सीओडी में मिल जाएगा, ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल।